हरूफ तहजी में पहला हर्फ है अलिफ। अलिफ इसकी आवाज़ दो तरह की है, शुरू में हो तो छोटी आवाज़ है, बाद में हो यानी दरमियान में या आखिर में तो फिर लंबी आवाज़ है। और इसको मुसव्वता यानी वावल भी कहते हैं। आवाज़ इसकी शुरू में हो तो क्या है अ। जैसे अंगूर, अ की आवाज़ आ रही है शुरू में। अब अ, लेकिन दरमियान में आवाज़ होगी तो आ की आवाज़ आएगी, लंबी आवाज़ लॉन्ग वावल की तरह। जैसे राज, बार, कार। और ये पिछले वाले हर्फ के साथ जब जुड़ता है तो ये शक्ल नज़र आ रही होगी आपको। फिर आखिर में भी आ की आवाज़ आती है, जैसे सारा, काला, बाजा। आ आवाज़ दे रहा है। लेकिन अगर हमने शुरू में इसकी आवाज़ को लंबा करना हो तो क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर मद लिखना पड़ेगा। आखिर, आज, आम।